अस्सलाम वालेकुम। ये JB का 6 CFM का वैक्यूम पंप है। वैक्यूम गेज हमने इसके साथ लगाई है। अभी हम इसका वैक्यूम टेस्ट करके आपको चेक करवाएंगे। आयल इसमें न्यू चार्ज किया हुआ है। आयल लीकेज की हमारी तरफ से गारंटी है। इसकी मोटर ओरिजिनल है। वायर और प्लग इसके साथ लगा हुआ है, आप चेक कर सकते हैं। मैं आपको अभी ऑन करके चेक करवाता हूँ। उससे पहले आप हमारा ये व्हाट्सएप नंबर नोट कर लें। जिस भाई को भी चाहिए हो वो हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकता है। अभी मैं आपको ऑन करके चेक करवाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने ऑन किया है जी। ये आप देख सकते हैं इस वक्त प्रेशर जो है वो ज़ीरो है। मैं अभी इसको जो है वो ये देखें ज़रा, ये माशाल्लाह इसकी परफॉर्मेंस देखें आप। बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है इसकी। ये 700 तकरीबन क्रॉस 700 तक पहुँच गया। ये सुकून से 700 तक पहुँच गया। ये वाला वैक्यूम पंप आप देख सकते हैं।